Okay, so I already told you about the subject structure, and your subject is object oriented programming. 22316 is the code of your course. Then the first unit is principles of object oriented programming of total 14 marks. So what is the use of, or what is the need of object oriented programming? Anyone aware about the object oriented programming? Because you already studied about the procedure oriented programming, that is C programming, in your last semester. So here it is object oriented programming, means it is completely depend on objects and classes. Okay, so it is not a pure object oriented programming like Java. It is object oriented programming only. It will include classes and object also, and we can write the programs in main method also, like C programming. So first of all, first point is our need of object oriented programming. What is the need of object oriented? If you understand about the need of object oriented programming, then only you will understand the concepts of object oriented programming. So first question is, why do we need object oriented programming? If we have a procedure oriented programming, then what is the need of object oriented programming? So first is, object oriented programming was developed because limitations were discovered in earlier approach to programming. So in procedure oriented programming, there are some problems or limitations to solve the problems using programming language. So that limitations we have to cover, we have to cover, or we have to solve in by using object oriented programming. Means some drawbacks are in C programming or your procedure oriented programming. The drawbacks you have to cover in object oriented programming only. Then the next is, to appreciate what OOP does, we need to understand what these limitations are and how they arose from traditional programming language. So first, what we have to understand, we have to understand the what is the limitations in previous programming languages. If you understand about the limitations, we can cover the limitations, or we can solve the problems in the object oriented programming. So object 5, object 4, object 3, object 2, object 1, this is a basic example of objects. We can create multiple objects in object oriented programming, and multiple copies of that objects we can access. Then the next topic is, main topic is, what is the difference between object oriented programming and procedure oriented programming? So first of all, we have to describe the difference between object oriented programming and procedure oriented programming. So here some print mistake is procedure oriented. This first column is of only points, important points. Second column is for procedure oriented programming, and third column is for object oriented programming. So first point, what is the first difference in the procedure oriented programming and object oriented programming, is divided into, what is divided into? In POP, means procedure oriented programming, program is divided into small parts, like called function. So in procedure oriented programming, means in C programming, you have to create a different you have to create a multiple functions to solve the problem, or to create the some logic. You have to create functions, different functions. So the procedure oriented programming is divided into small parts, that is called as functions. And the object oriented programming is divided into parts called objects. So in procedure oriented programming, it is called as functions, and in object oriented programming, we can divide it into the objects. So in earlier slide, I already declared that object 5, object 4, object 3. So multiple objects you can create. Okay, so multiple objects you can create in object oriented programming, and multiple small parts you can create in procedure oriented programming, that is called as functions. So everyone understand about the first point? क्या था कि अगर आप सी प्रोग्रामिंग में प्रोग्राम कर रहे हो, तो उसमें आप मल्टीपल फंक्शन यूज करते हो. किसके लिए? आपको अगर कोई टास्क परफॉर्म करना है, तो डिफरेंट डिफरेंट टास्क परफॉर्म करने के लिए आप वहाँ पे फंक्शन डिक्लेयर करते हो. वही अगर आपको प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में आप करना है, तो फंक्शन तो आप उसमें ले ही सकते हो, लेकिन उसके साथ में आप उसके कॉपीज बनाने के लिए उसमें
ऑब्जेक्ट्स क्रिएट कर सकते हो. ओके, देन द नेक्स्ट पार्ट इज इम्पोर्टेंस. व्हाट इज द इम्पोर्टेंस? सो प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग इम्पोर्टेंस इज नॉट गिवन टू डेटा बट टू फंक्शंस एज वेल एज सीक्वेंस ऑफ द एक्शन टू बी डन. सो इन प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग क्या होता है कि आपका जो भी फोकस होता है, आपका जो भी इम्पोर्टेंस होता है, वो होता है आपके डेटा के ऊपर, सॉरी आपके फंक्शंस के ऊपर, ना कि डेटा के ऊपर. डेटा के ऊपर आपका फोकस नहीं होता है, आपके फंक्शंस किस तरीके से, उसमें लॉजिक किस तरीके से यूज किया है, उसमें वेरिएबल्स किस तरीके से लिए, ये सभी चीजें आपके फंक्शन के ऊपर. एंड दी सीक्वेंस ऑफ एग्जीक्यूशन, एक्शंस जो भी परफॉर्म हो रहे हैं उसके सीक्वेंस के ऊपर ज्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाता है. वही इन प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग इंपॉर्टेंस इज गिवन टू द डेटा रेदर देन प्रोसीजर और फंक्शन बिकॉज इट वर्क्स एज अ रियल वर्ल्ड. मीन्स ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग इज वर्क एज अ रियल वर्ल्ड. मीन्स रियल वर्ल्ड में जिस तरीके से हो रहा है उस तरीके से वो वर्क होता है. सो इट इज कम्प्लीटली फोकस्ड ऑन द डेटा रेदर देन द प्रोसीजर और फंक्शन. मीन्स प्रोसीजर से और द फंक्शन वी हैव टू फोकस ऑन द ओनली डेटा विच इज गिवन बाय द यूजर. देन द नेक्स्ट वन इज अप्रोच. What type of approach procedure oriented contains? It is a top down approach, means the sequence of the execution is from top to down. Then the object oriented follows the bottom up approach, it is the equation solved from the bottom to up approach. Then access specifier. Access specifier means we can restrict the access of the classes or variables or members of the क्लास और मेंबर्स ऑफ दी फंक्शन. वी कैन रेस्ट्रिक्ट. सो एक्सेस स्पेसिफायर क्या होता है कि हम कुछ रेस्ट्रिक्शंस लगा सकते हैं उसके एक्सेस के ऊपर, कि किसको एक्सेस देना है, कहाँ पे एक्सेस हो सकता है, उसके ऊपर हमें जो भी रेस्ट्रिक्शंस लगाना है वो रेस्ट्रिक्शंस मीन्स आपके एक्सेस स्पेसिफायर्स होते हैं. उसमें एक्सेस स्पेसिफायर्स में तीन एक्सेस स्पेसिफायर्स है, पब्लिक, प्राइवेट एंड प्रोटेक्टेड. सो इन प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग डज नॉट हैव एनी एक्सेस स्पेसिफायर. जो आपका सी प्रोग्रामिंग था उसमें कोई एक्सेस स्पेसिफायर नहीं था. देन एक्सेस स्पेसिफायर्स इन ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग इज पब्लिक, प्राइवेट एंड प्रोटेक्टेड. सो इनको हम डिटेल्स में नेक्स्ट यूनिट में देखेंगे, पब्लिक, व्हाट इज पब्लिक, व्हाट इज प्राइवेट एंड व्हाट इज प्रोटेक्टेड. सो अभी के लिए मैं बेसिक बता देता हूँ. यहाँ पे व्हाट इज पब्लिक, पब्लिक इज टू एक्सेसिबल टू ऑल. मीन्स पब्लिक जो भी आप एक्सेस स्पेसिफायर देते हो वो एक्सेसिबल टू ऑल होता है. क्लास के अंदर, क्लास के बाहर, कहीं पे भी आप एक्सेस कर सकते हो. वट इज क्लास? सो क्लास इज अट्स लाइक यूर प्रोग्रामिंग फंक्शन. ओके, देन प्राइवेट. प्राइवेट मीन्स एक्सेसिबल टू ओनली विद इन द क्लास, ओनली विद इन द लिमिटेशन. एंड देन द प्रोटेक्टेड इज यू कैन एक्सेस द वेरिएबल्स और डेटा मेम्बर्स इन देयर सब क्लास. वट इज इन इनहेरिटेंस? इट इज बेसिकली यूज प्रोटेक्टेड एक्सेस स्पेसिफायर. मीन्स यहाँ पे क्या होता है कि आपका अगर एक दो क्लासेस है, सो अगर वो इनहेरिट हो गए वन क्लास फ्रॉम अनदर क्लास, सो उसमें आप एक्सेस कर सकते हो बाय यूजिंग प्रोटेक्टेड वेरिएबल्स. ओके, प्रोटेक्टेड एक्सेस स्पेसिफायर. देन डेटा मूविंग. व्हाट इज डेटा मूविंग? इन पीओपी डेटा कैन मूव फ्रीली फ्रॉम फंक्शन टू फंक्शन इन द सिस्टम. सो प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में क्या होता है कि आपका डेटा कहीं से भी कहीं पे मूव हो सकता है, फ्रॉम वन फंक्शन टू अनदर फंक्शन. वही अगर ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड में आप देखोगे तो ऑब्जेक्ट्स कैन मूव एंड कम्युनिकेट विद ईच अदर थ्रू मेंबर फंक्शंस. मींस जो भी आपके ऑब्जेक्ट्स हैं, सो ऑब्जेक्ट के हिसाब से वहाँ पे, जैसे सी प्रोग्रामिंग में आप ध्यान रखोगे कि वहाँ पे फंक्शंस होते हैं, इसमें ऑब्जेक्ट्स होते हैं. सो ऑब्जेक्ट्स कैन मूव एंड कम्युनिकेट विद ईच अदर. ऑब्जेक्ट एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट कर सकते हैं फॉर परफॉर्मिंग द एक्शंस. ओके, देन द एक्सपेंशन. व्हाट इज द एक्सपेंशन? टू एड न्यू डेटा एंड फंक्शन इन पी ओ पी इज नॉट सो ईजी. सो अगर आपका सी प्रोग्रामिंग है, प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग है, सो उसके अंदर अगर आपको कुछ मॉडिफिकेशन करना होगा, कुछ नया डेटा डालना होगा, सो वो नया डेटा हमें क्या कर सकते हैं, ईजिली उसमें एड नहीं कर सकते हम प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में. वही अगर आप सी प्लस प्लस में देखोगे तो आपका जो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग है वो ईजिली आप वहाँ पे न्यू डेटा, न्यू फंक्शन एड कर सकते हो, क्योंकि वो ऑब्जेक्ट के फॉर्म्स में होता है, उसके मल्टीपल कॉपीज आप क्रिएट कर सकते हो. सो वहाँ पे आप इजीली प्रोग्रामिंग में मॉड्यूलेशन कर सकते हो, मॉड्यूल्स ऐड कर सकते हो, रिमूव कर सकते हो. देन द डेटा एक्सेस. इन पीओपी मोस्ट फंक्शंस यूज ग्लोबल डेटा फॉर शेयरिंग दैट कैन बी एक्सेस फ्रीली फ्रॉम फंक्शन टू फंक्शन इन द सिस्टम.
सो एक्सेसिंग ऑफ डेटा, जो भी डेटा है आपका उसको एक्सेस करना है हमें फंक्शन टू फंक्शन. सो मोस्टली इट इज यूज ग्लोबल डिक्लेरेशन डेटा. ग्लोबल डिक्लेरेशन डेटा मीन्स ग्लोबली अगर कुछ डेटा आप डिक्लेयर करते हो, जिस तरीके से सी प्रोग्रामिंग में अगर आपको डिक्लेयर करना होगा डेटा, सो उसके लिए हम क्या करते हैं, इंटीजर एक्स वाई जेड कोई भी वेरिएबल ले लेते हैं. तो उस तरीके का हमें ग्लोबल डिक्लेरेशन मीन्स ऑफ द टॉप ऑफ द प्रोग्राम मीन्स आउटसाइड द मेन फंक्शन. मेन फंक्शन के ऊपर आप अगर उसे डिक्लेयर कर देते हो, दैट इज कॉल्ड एज द ग्लोबल डिक्लेरेशन. एंड वो एक्सेसिबल टू ऑल होता है. सो एक्सेसिबल टू ऑल रहेगा मीन्स आपका जो भी डेटा है वो कहीं से भी आप एक्सेस कर सकते हो, फ्रॉम वन फंक्शन टू अनदर फंक्शन. देन इन ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग डेटा कैन नॉट मूव इजिली फ्रॉम फंक्शन टू फंक्शन. इट कैन बी केप्ट पब्लिक और प्राइवेट, सो वी कैन कंट्रोल द एक्सेस ऑफ डेटा. जैसे कि मैंने बताया था आपको, एक्सेस स्पेसिफायर से पब्लिक, प्राइवेट एंड प्रोटेक्टेड. सो उसका यूज करके आप उसके ऊपर कंट्रोल लगा सकते हो, रेस्ट्रिक्शंस लगा सकते हो कि डेटा कहाँ से एक्सेस होना चाहिए और कहाँ एक्सेस उसका जाना चाहिए. देन डेटा हाइडिंग. डेटा हाइडिंग मीन्स अगर आपको कोई डेटा हाइड करना है तो उसका हाइड मीन्स क्यों करना है, सिक्योरिटी पर्पज के लिए. अगर बैंकिंग एप्लीकेशन है उसमें आपको डेटा हाइडिंग करना है, सो पीओपी डज नॉट हैव एनी प्रॉपर वे टू हैंडल हाइडिंग डेटा. सो इट इज लेस सिक्योर. मैंने जैसे कहा था कि बैंकिंग के एप्लीकेशन होंगे तो उसमें सिक्योरिटी इंपॉर्टेंट होता है, तो डेटा हाइडिंग कंसेप्ट होना जरूरी है. बट प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में डेटा हाइडिंग के लिए कोई भी ऐसा प्रॉपर वे दिया नहीं है. वही ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में कंसेप्ट दिया है डेटा हाइडिंग, सो प्रोवाइड मोर सिक्योरिटी. ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड में आप डेटा हाइडिंग कर सकते हो, उसे एब्स्ट्रैक्शन कहा जाता है. यहाँ पे द प्रॉपर्टी ऑफ वन प्रॉपर्टी ऑफ ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग इज एब्स्ट्रैक्शन. ओके, सो उसका यूज करके आप डेटा हाइडिंग कर सकते हो. देन द ओवरलोडिंग. ओवरलोडिंग मीन्स इन प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग ओवरलोडिंग इज नॉट पॉसिबल. व्हाट इज मीन बाय ओवरलोडिंग? ओवरलोडिंग मीन्स वी कैन यूज सेम नेम विद डिफरेंट आर्गुमेंट्स. मीन्स एक फंक्शन है, अगर समझो गेट डेटा नाम का फंक्शन है, सो आप गेट डेटा नाम का फंक्शन डबल डबल रिपीटेडली यूज कर सकते हो, बट विद डिफरेंट आर्गुमेंट्स. वी कैन से आर्गुमेंट्स ऑल्सो द ऑपरेटर ओवरलोडिंग ऑल्सो देयर इन ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग. दिस इज नॉट ओवरलोडिंग इज नॉट प्रेजेंट इन प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग, बट इट इज प्रेजेंट इन ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग. सो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के अंदर आप फंक्शन ओवरलोडिंग भी कर सकते हो, जैसे मैंने कहा था कि सेम नेम विद डिफरेंट आर्गुमेंट्स. एंड ऑपरेटर ओवरलोडिंग भी आप कर सकते हो, मीन्स एक ही ऑपरेटर है लेकिन दो ऑपरेशंस परफॉर्म कर रहा है. लाइक एग्जाम्पल अगर कंसिडर किया जाए तो उसमें एग्जाम्पल में हम ले सकते हैं कि अगर प्लस ऑपरेटर है आपका, प्लस ऑपरेटर का मेन यूज क्या है, व्हाट इज द यूज ऑफ प्लस ऑपरेटर? प्लस ऑपरेटर इज यूज फॉर ओनली एडिशन. वी विल यूज ओनली फॉर एडिशन, बट वी कैन गिव अनदर टास्क टू द प्लस ऑपरेशन, दैट इज कॉन्केटेनेशन. मीन्स वी हैव टू वी कैन मर्ज टू स्ट्रिंग्स इन वन फॉर्म. सो वी कैन यूज इट फॉर एडिशन ऑल्सो एंड वी कैन यूज इट फॉर कॉन्केटेनेशन ऑल्सो. दैट इज कॉल्ड एज ऑपरेटर ओवरलोडिंग. मीन्स एक ऑपरेटर है जिसका एक बेसिक मीनिंग है, अगर प्लस यूज करते हो तो दैट इज मीनिंग ऑफ दैट इज एडिशन. सो उसको हम अलग मीनिंग अगर प्रोवाइड करते हैं, दैट इज कॉल्ड एज ऑपरेटर ओवरलोडिंग. सो ऑपरेटर ओवरलोडिंग एंड फंक्शन ओवरलोडिंग दोनों फंक्शन जो है वो आपके ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में है, वो प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में नहीं थे. देन द एग्जाम्पल इज ऑफ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ऑफ प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग इज सी, वीबी, फॉर्टन एंड पास्कल. सो इसमें से आपने सी तो सीख लिया होगा. सो सी प्रोग्रामिंग आपने देखा है, दैट इज प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग. एंड द एग्जाम्पल्स ऑफ ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग आर सी प्लस प्लस, जावा, वीबी डॉट नेट, सी शार्प डॉट नेट. सो दिस आर द एग्जाम्पल्स ऑफ ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग. I already told you about the object oriented programming, that is C++ is object oriented programming only and Java is pure object oriented programming. You have to write each and every program in the form of class, class and object in Java, but you can write class in the form of class and you can write program of C++ in the form of class and object also and in the form of main function also. एक मिनट, समवन इज मैसेजिंग. सर थोड़ा कम स्पीड से बताइए, स्पीड फास्ट हो रहा है. ओके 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 सो दिस इज द डिफरेंस बिटवीन प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग एंड ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग.
मैं फास्ट इसमें इसलिए जा रहा हूँ क्योंकि आपके पास ऑलरेडी आपको प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग हो चुका है, उसका ही डिफरेंस हमें क्या करना है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में देखना है। मीन्स आपने प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग ऑलरेडी सीखा हुआ है, आपको अभी उसका एडवांस वर्जन देखना है, दैट इज ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग। सो इसमें जो भी ड्रॉबैक्स थे आपके प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में, वही ड्रॉबैक्स आपके ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के अंदर कवर किए गए हैं। वो वही ड्रॉबैक्स की लिस्ट, ये डिफरेंस बिटवीन ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड एंड प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में पूछा जाता है व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग एंड ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग। उसी के साथ इस तरीके से भी पूछा जा सकता है व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन पीओपी एंड ओओपी, यू कैन राइट इन दिस फॉर्मेट आल्सो। आल्सो इट कैन बी आस्क इन द फॉर्म ऑफ व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन सी एंड सी प्लस प्लस प्रोग्रामिंग। सो यू कैन राइट दिस डिफरेंस इन द योर एग्जामिनेशन। सो ये कुछ पॉइंट्स थे जिसमें आपने प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग एंड ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के अंदर डिफरेंस क्या होते हैं, वो डिफरेंस हमने यहाँ पे देख लिए। ओके, सो सबसे पहले ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में अब आप एंटर करने के बाद कुछ प्रॉपर्टीज है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में, दैट इज वी कैन कॉल इट एज प्रिंसिपल्स ऑफ ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग। सो प्रिंसिपल्स ऑफ ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में कुछ प्रिंसिपल्स है, उसमें सबसे पहला प्रिंसिपल है आपका ऑब्जेक्ट, सेकेंड वन इज क्लासेस, देन ऑल्सो सम प्रिंसिपल्स लाइक एनकैप्सुलेशन, एब्स्ट्रैक्शन, पॉलीमॉर्फिज्म, इनहेरिटेंस। सो दीज आर द प्रिंसिपल्स ऑफ ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग। सो सबसे पहला जो प्रिंसिपल है हमारा ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग का, दैट इज ऑब्जेक्ट। व्हाट इज ऑब्जेक्ट? सो ऑब्जेक्ट्स आर बेसिक रन टाइम एंटिटीज इन एन ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग। ऑब्जेक्ट्स आर इंस्टेंस ऑफ ए क्लास, दीज आर डिफाइंड यूजर डिफाइंड डेटा टाइप्स। ओके, सो ऑब्जेक्ट्स का जो भी फॉर्म होता है, फॉर एग्जाम्पल हम क्या करते हैं, बेसिक एक जनरल एग्जाम्पल ऑब्जेक्ट के लिए कंसिडर करते हैं, जनरल लाइफ एग्जाम्पल। सो क्लास एंड ऑब्जेक्ट का अगर डिस्क्रिप्शन आपको देखना है, सो क्लास एंड ऑब्जेक्ट में एक क्लास होता है, उसके मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स होते हैं। सो वो कैसे, देखो एक जनरल लाइफ एग्जाम्पल में अगर फ्रूट्स है, फ्रूट्स सबको पता है, यस और नो, टाइप यस और नो, सबको फ्रूट्स पता है। जनरल लाइफ एग्जाम्पल में आपको क्लास एंड ऑब्जेक्ट में बता रहा हूँ, ओके, एवरीवन नोज अबाउट द फ्रूट्स। ओके, सो फ्रूट्स के अंदर डिफरेंट डिफरेंट फ्रूट्स होते हैं, लाइक मैंगो, बनाना, एप्पल, चीकू, उसको क्या कहते हैं, और पाइनएप्पल। सो इस तरीके से फ्रूट्स, डिफरेंट डिफरेंट फ्रूट्स होते हैं। तो एक क्लास है फ्रूट नाम का, ओके, क्लास एंड ऑब्जेक्ट की डेफिनेशन मैं आपको जनरल लाइफ एग्जाम्पल में बता रहा हूँ। अगर ये आपको समझ में आ गया तो पूरे प्रोग्राम्स आपको समझ में आ जाएंगे, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग समझ में आ जाएगा। ओके, सो इसे रियल टाइम बेसिक रियल टाइम सिस्टम क्यों कहा जाता है, क्योंकि ये रियल टाइम को रियल जो भी लाइफ चालू है उसके ऊपर डिपेंड है। सो ऑब्जेक्ट एंड क्लास, सो क्लास इज फ्रूट, ओके, एक फ्रूट नाम का क्लास है, उस क्लास के अंदर कुछ ऑब्जेक्ट्स है, ऑब्जेक्ट्स मीन्स एप्पल, बनाना, पाइनएप्पल, मैंगो, इस तरीके से मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स है। ओके, सो मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स उनको कहा जाता है इंस्टेंस। व्हाट इज इट कॉल्ड एज? इंस्टेंस, जो ऑब्जेक्ट है उनको कहा जाता है इंस्टेंस, क्योंकि वो एक कॉपी होते हैं, एक कॉपी किसके, क्लास के। सो हर एक क्लास रिलेट करेगा आपका ऑब्जेक्ट के साथ, कैसे वो देखिए। अगर फ्रूट्स है तो फ्रूट क्लास के कुछ प्रॉपर्टीज होंगे, अभी फ्रूट क्लास के प्रॉपर्टीज क्या है, उसके टेस्ट, देन कलर, कलर ऑफ फ्रूट, शेप ऑफ फ्रूट, ओके, एंड कॉस्ट, वी कैन से कॉस्ट आल्सो। सो ये प्रॉपर्टीज हो गए, ये पॉइंट्स हो गए उसके, फ्रूट्स के। सो फ्रूट्स के पॉइंट्स क्या क्या है आपके, अभी आपका फ्रूट का शेप, टेस्ट, देन कलर, यू कैन से कलर ऑल्सो। सो ये है प्रॉपर्टीज ऑफ क्लास, ऑफ फ्रूट क्लास, ठीक है। हमारे पास एक क्लास है फ्रूट, उसके कुछ प्रॉपर्टीज है, वो सभी प्रॉपर्टीज हमारे ऑब्जेक्ट के ऊपर अप्लाई होते हैं। किस तरीके से, अगर बनाना कंसिडर करें, बनाना इज वन ऑब्जेक्ट ऑफ क्लास फ्रूट। सो बनाना ऑब्जेक्ट अगर आप कंसिडर करते हो, तो बनाना को एक शेप है, एक कलर है, देन एक क्या है उसका, टेस्ट है, ओके। सो
तो ये जो तीन प्रॉपर्टीज है, शेप, कलर एंड टेस्ट, ये तीन प्रॉपर्टीज बनाना के ऊपर भी अप्लाई होंगे, एप्पल के ऊपर भी अप्लाई होंगे, देन पाइनएप्पल के ऊपर भी अप्लाई होंगे। सेम प्रॉपर्टीज, पाइनएप्पल को भी एक कलर है, पाइनएप्पल को भी एक टेस्ट है, पाइनएप्पल को भी एक शेप है। उसी तरीके से एप्पल के लिए भी एक शेप है, उसके लिए भी एक टेस्ट है, उसके लिए भी एक कलर है। सो ये जो प्रॉपर्टीज है वो ऑब्जेक्ट के ऊपर अप्लाई हो रहे। लेकिन यहाँ पे क्या आ रहा है, बनाना के जो प्रॉपर्टीज आ रहे हैं उसकी जो वैल्यू है वो डिफरेंट रहेंगी, उसकी टेस्ट डिफरेंट रहेंगी, उसका कलर डिफरेंट रहेगा, उसका शेप डिफरेंट रहेगा। वही एप्पल के लिए अगर आप कंसिडर करोगे तो उसके लिए उसका शेप अलग रहेगा, उसका कलर अलग रहेगा, उसका जो भी टेस्ट है वो अलग रहेगा। वही पाइनएप्पल के लिए कंसिडर करो, पाइनएप्पल के लिए उसका टेस्ट अलग रहेगा, पाइनएप्पल के लिए उसका कलर अलग रहेगा, पाइनएप्पल के लिए उसका जो भी शेप है वो अलग रहेगा। सो प्रॉपर्टीज अगर सेम है क्लास के, बट वैल्यूज आर डिफरेंट। ओके, बट वैल्यूज आर डिफरेंट। ये सिंपल एग्जांपल में समझ में आ गया आपको। क्लास है आपका फ्रूट, ऑब्जेक्ट्स है आपके एप्पल, बनाना, पाइनएप्पल। क्लास के अंदर कुछ प्रॉपर्टीज है, शेप, कलर एंड टेस्ट। वही प्रॉपर्टीज के हर एक की वैल्यू, जो ऑब्जेक्ट है हर एक ऑब्जेक्ट की वैल्यू डिफरेंट डिफरेंट है। सेम वही होता है आपके प्रोग्रामिंग में, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में। वहां पे एक क्लास होता है, उसके कुछ ऑब्जेक्ट्स होते हैं, हर एक ऑब्जेक्ट की वैल्यू अलग अलग होती है। ओके, ये सबको समझ में आ गया? अभी जनरल लाइफ एग्जाम्पल बताया मैंने, यस और नो टाइप, यस और नो। सिंपल एग्जाम्पल है जो जनरल लाइफ में हमने देखा है, सबको पता है फ्रूट्स क्या है, एप्पल क्या है, बनाना क्या है, सबको पता है टेस्ट क्या है, कलर क्या है, साइज क्या है, शेप क्या है, सबको पता है। सो ये जनरल लाइफ एग्जाम्पल बताया। अभी आपके स्क्रीन के ऊपर जो भी एक प्रोग्राम दिख रहा है, हम उसको एक सेकंड प्रोग्राम, जनरल लाइफ, ये भी जनरल लाइफ एग्जाम्पल है लेकिन ये सेकंड एग्जाम्पल है। सो इसमें देखिए कि क्लास दिया है पर्सन नाम का। ओके, क्लास दिया है पर्सन नाम का, एक पर्सन है। तो हर एक पर्सन के लिए उसके कुछ प्रॉपर्टीज होंगे। क्या प्रॉपर्टीज? ये एक नाम होगा उसका, एक पर्टिकुलर आईडी होगा। जैसे कंसिडर करो, अगर आधार कार्ड है, आधार कार्ड के लिए एक यूनिक नंबर दिया है, सो उसको हम आईडी कह सकते हैं। सो नेम होगा, आईडी होगा, उसकी हाइट होगी, उसका वेट होगा, उसका लुक होगा, उसका कलर होगा। सो ये सब प्रॉपर्टीज होते हैं क्लास के। सो क्लास के प्रॉपर्टीज हो गए, हर एक पर्सन के लिए उसकी प्रॉपर्टीज की वैल्यू अलग रहेगी। हर एक का नाम अलग रहेगा, हर एक का आईडी अलग रहेगा, हर एक का कलर अलग रहेगा, हर एक का हाइट अलग रहेगा, हर एक का वेट अलग रहेगा। इस तरीके से हम उसके ऑब्जेक्ट बना सकते हैं। सो फॉर एग्जाम्पल, अगर मैंने पर्सन क्लास लिया तो पर्सन क्लास में कुछ मुझे चार पर्सन के नाम देना है। सो पर्सन क्लास के अंदर मैंने प्रॉपर्टीज बना दिया, नाम एंड आईडी। सो ये हो गए आपके प्रॉपर्टीज ऑफ दी क्लास। तो ये प्रॉपर्टीज को हमें क्या करना है, ऑब्जेक्ट के वैल्यूज पास करना है। अभी नीचे देखो, इंटीजर मेन मेथड लिखा है। ओके, मेन मेथड के अंदर पर्सन P1 लिखा है। व्हाट इज इट? इट इज अ P1 इज अ ऑब्जेक्ट। तो जहां पे हमने फ्रूट एंड बनाना, एप्पल एंड पाइनएप्पल कंसिडर किया था, वहां पे फ्रूट के जगह पे यहाँ पे क्या है, पर्सन। ओके, फ्रूट के जगह पे पर्सन है, उसमें कुछ कॉमन प्रॉपर्टीज दी है, नेम एंड आईडी। एंड ऑब्जेक्ट के यहाँ पे क्या लिखा है, P1। यू कैन क्रिएट मल्टीपल ऑब्जेक्ट, मीन पर्सन P1, P2, P3, P4, यू कैन क्रिएट मल्टीपल ऑब्जेक्ट। आप उसमें मल्टीपल ऑब्जेक्ट क्रिएट कर सकते हो, P1, P2, P3, P4, जितने चाहिए उतने आप ऑब्जेक्ट्स बना सकते हो। सो P1 के लिए आपको एक नाम एंड उसका आईडी देना पड़ेगा। P2 अगर होगा तो P2 के लिए नाम अलग होगा, आईडी अलग होगा। P3 होगा तो नाम अलग होगा, आईडी अलग होगा। लेकिन प्रॉपर्टीज तो हम सेम ही एक्सेस कर रहे हैं, मीन्स नेम एंड आईडी, नेम एंड आईडी फॉर ईच एंड एवरी ऑब्जेक्ट। सो दैट इज द योर ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग। सो ऑब्जेक्ट्स आर बेसिक रन टाइम एंटिटीज जो रन टाइम में वर्क करेंगे। मीन्स आपने प्रॉपर्टीज तो बना लिया, नेम एंड आईडी, ऑब्जेक्ट भी बना लिया, P1 एंड P2। सो P1, P2, P3, इसके लिए आपको रन टाइम के वक्त प्रॉपर्टीज की वैल्यूज आपको असाइन करना है। दैट इज रन टाइम एंटिटी इन ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग सिस्टम। और ये होता है इंस्टेंस ऑफ ए क्लास। ओके, इंस्टेंस मीन्स ऑब्जेक्ट ऑफ द क्लास। जो ऑब्जेक्ट होता है वो इंस्टेंस ऑफ क्लास, मीन्स क्लास की एक कॉपी होती है। जो भी क्लास है वो एक कॉपी होती है। सर दिस इज लाइक अ स्ट्रक्चर। स्ट्रक्चर यूनियन थोड़ा डिफरेंट कंसेप्ट है,
वो भी देखेंगे हम, अभी अभी के लिए उसको रहने दो। स्ट्रक्चर नहीं है, एक बेसिक स्ट्रक्चर कह सकते हैं, लेकिन स्ट्रक्चर इज डिफरेंट। ओके, तो स्ट्रक्चर में भी उसी तरीके से हम डिफरेंट डिफरेंट प्रॉपर्टीज बनाते हैं। ओके, बट पर्सन क्या है, आपका एक पर्सन है जिसमें कुछ प्रॉपर्टीज है, उस प्रॉपर्टी को आपको क्या करना है, वैल्यूज असाइन करना है, उसके प्रॉपर्टीज एक्सेस करके उसके कॉपीज बनाना है। कॉपीज, सिंपल एग्जाम्पल, सिंपल अगर मैं कहा जाए लैंग्वेज में, उसके कॉपीज बनाना है हमें, नेम एंड आईडी लेके P1, P2, P3, P4, P5 ऐसे मल्टीपल कॉपीज बनाना है, मल्टीपल वैल्यूज असाइन करना है एट रन टाइम, दैट इज द यूज ऑफ ऑब्जेक्ट ओनली। ओके, सो ऑब्जेक्ट कैन क्रिएट द इंस्टेंस ऑफ क्लास, मीन्स क्लास के जो कॉपीज है वो बनाएगा ऑब्जेक्ट, उसको हर एक ऑब्जेक्ट के लिए सेपरेट मेमोरी क्रिएट होगी, एंड उन सेपरेट मेमोरी का यूज करके हम उसके वैल्यूज सेपरेटली स्टोर कर सकते हैं, दैट इज अ ऑब्जेक्ट। ओके, देन यहाँ पे एक गेट डेटा डिटेल्स नाम का फंक्शन है, उसके मैं अभी थोड़ा सा हाइड कर देता हूँ, इग्नोर कर देता हूँ, वो अभी काम नहीं है उसका। ओके, द नेक्स्ट वन प्रिंसिपल्स ऑफ ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग इज क्लासेस। तो हमने ऑलरेडी देख लिया है, देखते हैं अभी क्या लिखा है उसमें डेफिनेशन में। क्लास इज अ ब्लू प्रिंट ऑफ डेटा एंड फंक्शन और मेथड। ओके, ब्लू प्रिंट ऑफ डेटा फंक्शन और मेथड, क्लास डज नॉट टेक एनी स्पेस। ओके, सो यहाँ पे क्या लिखा है देखो, ब्लू प्रिंट बोला है, लेकिन मैं उसको आपको इजी लैंग्वेज में बता दूँ, क्लास इज अ कलेक्शन ऑफ डेटा फंक्शन और मेथड। ओके, क्लास एक कलेक्शन होता है डेटा का, फंक्शंस का और मेथड, फंक्शंस को ही मेथड कहा जाता है, सो दैट इज अ कॉम्बिनेशन और कलेक्शन ऑफ द डेटा एंड फंक्शन, वी कैन कॉल इट एज फंक्शंस। ओके, एंड क्लास डज नॉट टेक एनी स्पेस, स्पेस क्लास नहीं लेता है। क्यों नहीं लेता है? क्योंकि स्पेस किसको चाहिए? ऑब्जेक्ट्स को चाहिए, ऑब्जेक्ट्स को स्पेस रहेगी, ऑब्जेक्ट को मेमोरी रहेगी जहां पे हम वैल्यू स्टोर करेंगे। ओके, हर एक ऑब्जेक्ट की अलग वैल्यू रहेगी, जिसको आपको कहीं तो भी स्टोर करना चाहिए, और उसको स्टोर करने के लिए कुछ स्पेस लगेगी, वो ऑब्जेक्ट को लगेगी, क्लास को नहीं। क्लास इज अ ओनली ब्लू प्रिंट, इट इज अ टेम्पलेट, उसका यूज करके हमें ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है एंड ऑब्जेक्ट के अंदर वैल्यू स्टोर करना है। सो क्लास इज अ ब्लू प्रिंट ऑफ डेटा एंड फंक्शन, वी कैन कॉल इट एज क्लास इज अ कलेक्शन ऑफ डेटा एंड फंक्शन। अभी ये जो लास्ट प्रोग्राम हमने देखा था, इसके अंदर डेटा कौन सा है एंड फंक्शन कौन से, कोई बता सकता है मुझे? तो क्लास पर्सन है हमारे पास, उसमें डेटा कौन सा है एंड फंक्शंस कौन से और मेथड कौन से? फास्ट टाइप योर आंसर्स इन चैट बॉक्स। गेट डिटेल्स इज अ फंक्शन, गुड, वेरी गुड। नेम एंड आईडी इज अ डेटा। ओके, पर्सन इज फंक्शन, नो पर्सन इज नॉट फंक्शन ऋतुजा, पर्सन इज नॉट फंक्शन, पर्सन इज अ नेम ऑफ क्लास। ओके, अंडरस्टैंड, पर्सन इज अ नेम ऑफ क्लास एंड P1 इज द नेम ऑफ ऑब्जेक्ट। ओके, P1 इज द नेम ऑफ ऑब्जेक्ट एंड पर्सन इज द नेम ऑफ क्लास, देन नेम एंड आईडी इज अ डेटा एंड गेट डिटेल्स इज अ फंक्शन। ओके, हाँ, मेन मेन को भी हम फंक्शन कह सकते हैं। ओके, मेन इज ऑल्सो फंक्शन। ओके, मेन इज ऑल्सो फंक्शन एंड गेट डिटेल्स, सॉरी गेट डिटेल्स इज ऑल्सो अ फंक्शन। सो फंक्शन को अगर आपको पहचानना है तो उसके लिए मैं एक आपको इजी वे बता देता हूँ, जिसके सामने ये ऐसे राउंड ब्रैकेट दिखते हैं ना, देट इज कॉल्ड एज फंक्शन, ये ध्यान में रखना आप कभी भी। तो अभी ये फंक्शन ये आपको कंस्ट्रक्टर के सामने भी देखेंगे, लेकिन कंस्ट्रक्टर को भी स्पेशल मेंबर फंक्शन कहा जाता है। ओके, सो जिसके सामने राउंड ब्रैकेट है, राउंड ब्रैकेट दिखता है, दैट इज कॉल्ड एज फंक्शन। तो ध्यान में रखना, कभी भी अगर राउंड ब्रैकेट हो तो फंक्शन, अगर स्क्वायर ब्रैकेट दिख रहा है दैट इज कॉल्ड एज एरे। ओके, स्क्वायर ब्रैकेट अगर दिख रहा है तो दैट इज कॉल्ड एज एरे, मीन्स यहाँ पे अगर कैरेक्टर नेम आप देखोगे तो 20 जो दिया है, व्हाट इज दैट, इट इज अ साइज ऑफ एरे। नेम नाम का एक एरे बनाया है, उसके अंदर आप 20 कैरेक्टर स्टोर कर सकते हो। नाम स्टोर करने के लिए हमारे पास यहाँ पे क्या है, कंस्ट्रक्शन डोंट हैव रिटर्न टाइप इवन वॉइड। यस यस,
कंस्ट्रक्टर इज अ स्पेशल मेंबर फंक्शन, वो भी फंक्शन होता है लेकिन उसको रिटर्न टाइप नहीं होता है क्योंकि वो कोई भी वैल्यू रिटर्न नहीं करता है। वो हम कंसेप्ट देखेंगे आगे डिटेल में। सो अभी के लिए मैंने ये बता दिया आपको कि ये फंक्शन अगर आपको आइडेंटिफाई करना है तो उसके सामने अगर राउंड ब्रेसेस होते हैं तो दैट इज अ फंक्शन। ओके, सो मेन एंड गेट डिटेल ये दोनों फंक्शन है, एंड क्लास के अंदर नेम एंड आईडी इज अ डेटा। सो यहाँ पे मैंने जो डेफिनेशन हमने देखा था, यहाँ पे ब्लूप्रिंट ऑफ डेटा एंड फंक्शन, तो मैं क्लास को आपको एक्सप्लेन कर रहा था कि क्लास क्या है आपका। इट इज अ कॉम्बिनेशन एंड कलेक्शन ऑफ द डेटा एंड फंक्शन। सो डेटा हमने देख लिया, फंक्शन हमने देख लिया, उसका कॉम्बिनेशन मीन्स आपका एक पर्सन क्लास बन गया। ओके, क्लियर अबाउट द डेफिनेशन। सो इसके नीचे एक सिंटेक्स दिया है, क्लास क्लास नेम, जैसे वहां पे हमने पिछले प्रोग्राम में देखा था क्लास पर्सन, सो पर्सन इज द क्लास नेम। ओके, क्लियर नाउ। एंड सम एक्सेस स्पेसिफायर्स आर अवेलेबल इन द ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग, दैट इज प्राइवेट पब्लिक एंड प्रोटेक्टेड। जो हमने डिफरेंस में देखा था प्राइवेट पब्लिक एंड प्रोटेक्टेड, तो वो एक्सेस स्पेसिफायर्स ये है, उसका यूज करके आप डेटा मेंबर्स एंड मेंबर फंक्शंस डिक्लेयर कर सकते हो। ओके, डेटा मेंबर्स मीन्स कौन सा, नेम आईडी इस तरीके के जो भी होते प्रॉपर्टीज वो है डेटा मेंबर्स। एंड मेंबर फंक्शंस मीन्स आपका जो फंक्शन आपने देखा था गेट डिटेल्स नाम का, उस तरीके के फंक्शंस मीन्स आपके मेंबर फंक्शंस होते हैं। सो वो आप प्राइवेटली प्राइवेटली भी डिक्लेयर कर सकते हो, पब्लिकली भी डिक्लेयर कर सकते हो, एंड प्रोटेक्टेड का यूज करके भी डिक्लेयर कर सकते हो फॉर सिक्योरिटी पर्पज। ओके, द नेक्स्ट वन इज एनकैप्सुलेशन एंड डेटा एब्स्ट्रैक्शन। तो मैंने एक कहा था कि डिफरेंस मैंने जब बताया था वहां पे, मैंने एक कहा था डेटा हाइडिंग। ओके, डेटा हाइडिंग जो कंसेप्ट है, यहाँ पे आप देख सकते हो कि दो प्रॉपर्टीज, अगेन दो प्रिंसिपल्स है, पहले दो हो गए क्लास एंड ऑब्जेक्ट, यहाँ पे नेक्स्ट टू है आपके एनकैप्सुलेशन एंड एब्स्ट्रैक्शन। तो सॉरी, एनकैप्सुल, व्हाट इज एनकैप्सुलेशन, इट इज अ रैपिंग अप मीन्स कंबाइनिंग ऑफ डेटा एंड फंक्शन इन टू सिंगल यूनिट इज नोन एज एनकैप्सुलेशन। ओके, रैपिंग मीन्स कंबाइनिंग ऑफ डेटा एंड फंक्शन इन टू अ सिंगल यूनिट, एक यूनिट के अंदर अगर आप कलेक्शन करते हो डेटा एंड फंक्शन का, दैट इज कॉल्ड एज एनकैप्सुलेशन। ओके, द डेटा इज नॉट एक्सेसिबल टू द आउटसाइड वर्ल्ड एंड ओनली दोज फंक्शन विच आर रैपिंग इन द सेम क्लास एक्सेस इट। दिस इंसुलेशन ऑफ द डेटा फ्रॉम सॉरी फ्रॉम डायरेक्ट एक्सेस बाय द प्रोग्राम इज कॉल्ड डेटा हाइडिंग और इंफॉर्मेशन हाइडिंग। सो यहाँ पे जो प्रोग्राम हमने देखा था उसमें देखिए डेटा हाइडिंग, पहले तो डेटा एनकैप्सुलेशन मीन्स रैपिंग मीन्स कंबाइनिंग द डेटा एंड मेंबर्स। तो यहाँ पे क्लास पर्सन के अंदर आप देख सकते हो कि मेंबर्स डेटा मेंबर्स एंड मेंबर फंक्शन का कॉम्बिनेशन किया है, दैट इज द एनकैप्सुलेशन। एंड हाइडिंग ऑफ डेटा मीन्स अगर आप इस क्लास की जो बाउंड्रीज है, ये जो करली ब्रैकेट ओपन एंड क्लोज है, उसके अंदर कुछ डेटा को सिक्योर करना चाहते हैं तो आपको प्राइवेट डिक्लेरेशन करना पड़ेगा। अगर आप इस क्लास के बाहर भी एक्सेस देना चाहते हो तो पब्लिक डिक्लेरेशन देना पड़ेगा। एंड अगर आपको ये क्लास एंड दूसरा क्लास जो कि इनहेरिटेड है उसको आपको एक्सेस देना है तो प्रोटेक्टेड एक्सेस स्पेसिफायर यूज करना है, दैट इज कॉल्ड एज डेटा एब्स्ट्रैक्शन। यू कैन hide the data from other classes. Okay, then the next concept is inheritance. तो ये सभी concept आपको detail में आने वाले हैं। Inheritance के ऊपर आपका एक complete third unit है जो अभी हमारा current इसमें चालू है। So inheritance, what is inheritance? Inheritance is the process by which object of one class acquires the properties of object of another class. It supports स्क्रीन सबको दिख रहा है, अनदर क्लास इट सपोर्ट द कंसेप्ट ऑफ हायरार्किकल क्लासिफिकेशन। इनहेरिटेंस प्रोवाइड्स रीयूजेबिलिटी, दिस मींस दैट वी कैन ऐड फीचर्स टू एन एग्जिस्टिंग क्लास विदाउट मॉडिफाइंग इट। सो व्हाट इज इनहेरिटेंस, इनहेरिटेंस का मैं एक जनरल आपको नॉर्मल लैंग्वेज में बता देता हूँ कि इनहेरिटेंस क्या होता है, कि आपका जो भी पेरेंट है, एक एक रियल टाइम एग्जांपल, आपको आपके पेरेंट्स हैं, सो पेरेंट्स के अंदर आपके कुछ बातें होती है, कुछ उसका क्या कहा जाता है, कुछ चीजें होती है वो आपके अंदर भी आती है। मीन्स कुछ लुक वाइज होगा या फिर बिहेवियर वाइज होगा,
तो कुछ बातें आपके अंदर में आती है, या फिर अगर जनरल एग्जाम्पल कंसिडर किया जाए तो आपके पापा की कार बाद में आपको मिलती है, आपके पापा की प्रॉपर्टी या मम्मी की प्रॉपर्टी, आपके पेरेंट्स की प्रॉपर्टी आपको मिलती है, उनके दादा की प्रॉपर्टी उनको मिली, आप उनकी प्रॉपर्टी आपको मिलेगी, आपकी प्रॉपर्टी आपके बच्चों को मिलेगी। सो इस तरीके से जो हायरार्की आ रही है उसे कहा जाता है इनहेरिटेंस। ओके, सो इनहेरिटेंस मीन्स एक्सेसिंग प्रॉपर्टीज ऑफ वन क्लास टू अनदर क्लास, मीन्स एक क्लास की प्रॉपर्टीज आप दूसरे क्लास में एक्सेस कर सकते हो, दैट इज कॉल्ड एज इनहेरिटेंस। ओके, सो ये इनहेरिटेंस का यूज करके क्या होता है, देखो रीयूजेबिलिटी, मैंने जैसे एग्जाम्पल में बताया कि आपके पापा का घर है जो आपको मिल रहा है, मीन्स एक ही घर रीयूज हो रहा है, मीन्स पापा ने भी यूज किया वो घर और आप भी उसी को यूज कर रहे हैं। सेम प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में भी यही होता है कि रीयूजेबिलिटी ऑफ कोड मीन्स क्या होता है कि एक क्लास के अंदर कोड ऑलरेडी बनाया हुआ है उसे हम दूसरे क्लास के अंदर यूज कर रहे हैं, मीन्स सेम कोड है आपको एक क्लास के अंदर बनाया है उसको आप सेकेंड क्लास में यूज कर रहे हैं। अगर इनहेरिटेंस नहीं होता तो क्या होता कि आप एक क्लास के अंदर कुछ कोड बनाते, उसको अगर आपको दूसरे क्लास में यूज करना होता तो उसमें भी आपको कोड बनाना पड़ता, मीन्स अगर 100 लाइन का एक क्लास के अंदर कोड है उसे हम इनहेरिट नहीं कर पा रहे हैं तो दूसरे इसमें भी आपको 100 लाइन का कोड लिखना पड़ेगा, मीन्स आपका जो प्रोग्राम होगा वो 200 लाइन का हो जाएगा। और इनहेरिटेंस का यूज करते हो तो 100 लाइन का कोड है आपको सिर्फ उसको एक्सेस करना है दूसरे क्लास के अंदर, मीन्स आपका 100 लाइन का ही कोड रहेगा। सो दैट इज द यूज ऑफ इनहेरिटेंस, मीन्स रीयूजेबिलिटी ऑफ कोड, जो ऑलरेडी डिफाइन किया कोड है उसको हमें दूसरे क्लास के अंदर यूज करना है, सिर्फ डिक्लेयर करना नहीं है। सो ये एक एडवांटेज है आपके इनहेरिटेंस का। और एक क्लास के प्रॉपर्टीज हम दूसरे क्लास में एक्सेस कर सकते हैं, इसमें कुछ टाइप्स है, जस्ट लाइक सिंगल इनहेरिटेंस, मल्टीपल इनहेरिटेंस, मल्टी लेवल इनहेरिटेंस, हायरार्किकल इनहेरिटेंस, देन हाइब्रिड इनहेरिटेंस। सो इस तरीके के कुछ क्लासेस है इसमें, तो ये भी आप डिटेल में देखोगे थर्ड यूनिट के अंदर। ओके, देन द नेक्स्ट वन इज पॉलीमॉर्फिज्म, ये सब अभी हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, जो भी नेक्स्ट लेक्चर हमारा एक्स्ट्रा रहेगा उस दिन हम देखेंगे व्हाट इज पॉलीमॉर्फिज्म, व्हाट इज डेटा बाइंडिंग, सॉरी डायनेमिक बाइंडिंग, मैसेज पासिंग। सो ये सभी प्रॉपर्टीज हम नेक्स्ट इसमें देखेंगे। ओके, यहाँ तक सबको समझ में आ गया, तो मैं अटेंडेंस लिंक यहाँ पे आपको गूगल पोस्ट कर रहा हूँ, गूगल लिंक। सबको कंपलसरी अटेंडेंस मार्क करना है सेकंड शिफ्ट फर्स्ट शिफ्ट। ओके, एवरीवन गॉट द लिंक? चैट बॉक्स में आपके अटेंडेंस लिंक मैंने मार्क कर दिया है। लिंक मिल गई सबको? मुझे नहीं डिस्प्ले हो रहा है लिंक।